मैं ना कभी भीड़ के साथ नहीं चल पाया, क्योंकि मुझे मालूम था कि उस भीड़ में मैं कभी जीत ही नहीं पाऊंगा। इसीलिए मैंने अपना अलग रास्ता चुना। इस रास्ते में मुश्किलें बहुत आई, लेकिन मैं हर रोज इनसे लड़ता रहा और अब भी लड़ रहा हूं, क्योंकि मुझे मालूम है कि ये रास्ता मैंने खुद चुना है और इसके लिए मैं खुद जिम्मेदार हूं। इसलिए मुझे मजा आता है इस रास्ते की परेशानियों में। आप अपनी जिंदगी में भीड़ को चुनते हैं या अलग रास्ता?